तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप Vivo T4X 5G का आवाज़ बढ़ा सकते हैं। दोस्तों यदि आप Vivo T4X 5G का फ़ोन यूज करते हैं और आपका स्पीकर फट गया है, चाहे आपका बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा है, तो मैं आपको इस वीडियो में कुछ ऐसे सेटिंग बताऊँगा जिसको आपको करने बाद आपका Vivo T4X 5G का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग कहाँ पर मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद अब आपको आना अपने फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद सिस्टम पर क्लिक करना है। देन आपको डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यदि आपको डेवलपर ऑप्शन नहीं इनेबल करने आता है तो अबाउट फ़ोन में जाने के बाद वर्जन पर जाने के बाद बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे, डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। तो अब आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर आपको एक सेटिंग देखने को मिलेगा, डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह आपके Vivo T4X 5G का मोस्ट इम्पोर्टेंट सेटिंग होता है। यदि यह आप कर देंगे सेटिंग तो आपका स्पीकर फटा हो, चाहे आपके स्पीकर से बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रहा होगा, तो ठीक हो जाएगा। तो इस सेटिंग को ऑन कर देना। इसको ऑन करते ही आपका आवाज़ काफ़ी इनहेंस हो जाता है, बहुत ही फास्ट हो जाता है। तो यह सेटिंग करने के बाद अब आपको बैक आना है। बैक आने के बाद ऊपर आपको सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आपको सर्च करना मोनो ऑडियो। मोनो ऑडियो सर्च करने के बाद उस पर क्लिक करना है। देन यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होगा, तो आपको इसको भी ऑन कर देना है। यह मोनो ऑडियो आपके Vivo T4X 5G का बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग होता है, तो इसको भी आपको कर देना है। जब आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन में यह 2 सेटिंग अप्लाई कर देंगे तो आपका आवाज़ इतना बूस्ट हो जाएगा, बहुत ही फास्ट आवाज़ देगा। जब आप खरीदे थे अपने फ़ोन को उतना ही फास्ट आवाज़ देगा। तो बस आपको यही 2 सेटिंग करना है, उसके बाद आपका आवाज़ काफ़ी बढ़ जाएगा। तो दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करेगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।